दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके मोबाइल में भी मैसेज आने पर साउंड नहीं आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में कोई भी मैसेज आता है, चाहे वो व्हाट्सएप पर मैसेज आता है या फिर आपके मोबाइल में कोई भी मैसेज आ रहा है, लेकिन मैसेज आने पर कोई भी साउंड जो है नहीं बज रहा है, साउंड नहीं आ रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले गाइस आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग्स में। मोबाइल की सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे की ओर आना और यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको करना है इस पर क्लिक। और जैसे ही दोस्तों आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे, इसके बाद आपको नोटिफिकेशंस का ऑप्शन मिल जाएगा। तो गाइस आपको सिंपली इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको प्री इंस्टॉल्ड रिंगटोन पर आपको क्लिक करना है और इसके बाद फिर से गाइस आपको नोटिफिकेशंस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना और इस पर क्लिक करने के बाद अगर आपके मोबाइल में डोंट सेट रिंगटोन वाला ऑप्शन सेलेक्टेड है तो गाइस आपके मोबाइल में मैसेज आएगा लेकिन जो है साउंड नहीं बजेगा। तो इसके लिए गाइस आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आपको नीचे की ओर आना और गाइस यहाँ पर आपको जो है नोटिफिकेशन वाले सेक्शन में आपको बहुत सारी नोटिफिकेशन मिल जाती है। तो यहाँ से आप किसी भी नोटिफिकेशन को चूज़ कर सकते हो। यहाँ पर आपको बहुत सारी नोटिफिकेशंस मिल जाती है। तो फिलहाल मैंने जो है यहाँ पर क्रिस्टल वाली जो है नोटिफिकेशन चूज़ कर लिया और यहाँ पर ही अप्लाई हो चुकी है और यहाँ से अब जो है डोंट सेट रिंगटोन वाला ऑप्शन जो है यहाँ से हट चुका है। इसके बाद यहाँ से आपको बैक आना है और यहाँ से बैक आने के बाद गाइस अगर आपके मोबाइल में डीएनडी मोड वगैरह एक्टिवेटेड है तो उसको भी यहाँ से आपको बंद कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हो साउंड के नीचे डीएनडी का ऑप्शन शो हो रहा है, तो आपको टर्न ऑफ वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अगर आपका ये ऑप्शन जो है डीएनडी पर सेलेक्टेड है तो आपको जो है रेगुलर कर देना है, या फिर साइलेंट पर है फिर भी आपको रेगुलर पर कर देना है, जिससे कि दोस्तों आपका डीएनडी मोड ऑफ हो जाएगा। और यहाँ से दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर नोटिफिकेशन वाला जो ऑप्शन यहाँ पर इसकी जो है साउंड अगर कम है तो यहाँ से इसे फुल कर देना है और इस तरीके से फुल करने के बाद यहाँ से आपको बैक आना है और इसके बाद यहाँ पर नोटिफिकेशन बार में आने के बाद यहाँ से अगर आपके मोबाइल में कोई साइलेंट मोड लगा हुआ है तो यहाँ से अगर आप म्यूट है तो उसको भी यहाँ पर आप अनम्यूट कर सकते हो। तो गाइज़ कुछ इस तरीके से अगर आपके मोबाइल में भी मैसेज आ रहा है लेकिन जो है साउंड नहीं आ रहा है तो आप इस प्रॉब्लम को इस तरीके से ठीक कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा।